हेलो, वेलकम एवरीवन। आज एक बार फिर से आप सभी लोगों का रेजिंग अड्डा में स्वागत है। हम लोग डिस्कस कर रहे थे पिछली क्लास में, पिछली वीडियोस में देखा था कि एसएससी से, रेलवे से रिलेटेड मैंने आपके सामने एक काउंटिंग फिगर का टॉपिक डिस्कस कराया था। तो आज मैं फिर से आपको उसी टॉपिक को कंटिन्यू करते हुए उसका पार्ट 2 लेके आया हूँ। और पार्ट 2 में हमारे पास जो आप लोग जैसे कि बोर्ड में देख रहे होंगे, पार्ट 2 में हमारे पास सभी देख रहे हैं कि हम लोग जो डिस्कस करने जा रहे हैं, आज हम लोग ट्रायंगल डिस्कशन करने जा रहे हैं। पिछले वीडियो में हम लोगों ने काउंटिंग फिगर का जो टॉपिक डिस्कस किया था वो डिस्कस किया था स्क्वायर फिगर। जो मैंने आपसे कहा था कि एक क्वेश्चन का वेटेज है, ये आपको जहां भी आएगा एक क्वेश्चन 1 मार्क्स का, या जहां भी एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का आएगा तो वो इम्पोर्टेंट है। ठीक है, एसएससी रेलवे के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एसएससी के लिए भी इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर आप ध्यान रखें कि हम लोग जो है इस टॉपिक पर आगे बढ़ते जाएंगे। ठीक है, और मैंने आपसे बताया था कि 3-4 पार्ट आपके जो है कंप्लीटली लिख जाएंगे। ठीक है, तो आज ट्रायंगल काउंटिंग स्टार्टिंग हम लोग करेंगे। ठीक है, और ट्रायंगल काउंटिंग में हो सकता है आगे भी और पार्ट बने, क्योंकि ट्रायंगल काउंटिंग में क्वेश्चन ज़्यादा है, क्वेश्चंस करने के लिए ज़्यादा है, क्वेश्चंस के टाइप्स ज़्यादा है। ठीक है, तो अभी आज ज़्यादा टाइप तो नहीं है, आज थोड़ा सा एक छोटा सा वीडियो लेंगे हम लोग। ठीक है, जो जितना भी इस पर हो जाएगा कवर। ठीक है, तो चलिए देखते हैं, टाइम ज़्यादा हम लोग जो है गंवाएंगे नहीं, हम लोग क्वेश्चन पे आते हैं सीधे। अच्छा देखिए, आप लोग जैसे कह रहे हैं कि हमें अगर ट्रायंगल निकालना है तो ट्रायंगल के प्रोसेस में हमें क्या क्या करना है, क्या क्या ट्रिक्स, क्या क्या कंसेप्ट, क्या क्या चीज़ों को यूज करना है। देखिए, आप एक बात ध्यान रखिए, काउंटिंग फिगर एक ऐसा पार्ट है जहाँ पर हम आराम से, जहाँ इजीली हम लोग जो है क्वेश्चन निकाल सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन के आंसर बना सकते हैं। ऑप्शंस हमारे पास होते हैं, ऑप्शन से आसानी से अपनी काउंटिंग के साथ साथ उस चीज़ को निकाल, आंसर को प्रॉपर मेंटेन कर सकते हैं। तो ध्यान रखें, थोड़ा सा प्रैक्टिस आप करेंगे, आप थोड़े से कुछ क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाते जाएं। ठीक है, तो इसलिए ठीक, तो आप जरूर वीडियो देखें। ठीक है, आपको जो हेल्प मिलेगी मेरी तरफ से, जितनी हेल्प मिल रही है वो आप, हो सकता है आपको थोड़ा बहुत उसका कुछ ना कुछ यूज हो जाए। ठीक है, तो चलिए देखिए, जब भी हम कभी ट्रायंगल की बात करते हैं तो ट्रायंगल हमारे पास 3 कंडीशंस पर रिप्रेजेंट कर सकते हैं हम लोग। ट्रायंगल क्या हो सकता है, या तो कोई भी ट्रायंगल, जैसे ट्रायंगल एक सिंगल ट्रायंगल लिया गया तो ट्रायंगल या तो किसी ट्रायंगल के अंदर रिप्रेजेंट किए गए होंगे। ठीक है, या तो ट्रायंगल किसी स्क्वायर के अंदर रिप्रेजेंट किए गए होंगे, या तो ट्रायंगल किसी रेक्टेंगल के अंदर रिप्रेजेंट किए गए होंगे, या तो चीजों को आपस में कंबाइन करके बनाए गए होंगे। मतलब या तो ट्रायंगल को हम ट्रायंगल के अंदर मेंटेन करेंगे, या तो ट्रायंगल को हम स्क्वायर के अंदर रिप्रेजेंट कर सकते हैं, या तो ट्रायंगल को हम रेक्टेंगल के अंदर रिप्रेजेंट कर सकते हैं, या हम एक से ज्यादा चीजों को आपस में कनेक्ट कर सकते हैं। ट्रायंगल विद स्क्वायर, ट्रायंगल विद रेक्टेंगल, इस टाइप से चीजों को आपस में कनेक्ट करके भी थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड फिगर बनाए जा सकते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर आज मैं एक बेसिक सा कंसेप्ट लेके आपके सामने आया हूँ। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट होगा। ठीक है, तो देखिए, जैसे हम लोग देख रहे हैं फर्स्ट ये जितने भी ट्रायंगल आपको दिख रहे हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 ट्रायंगल फिगर, 8 ट्रायंगल फिगर आपको एक ही जैसे दिख रहा होगा, थोड़ा बहुत चेंज होता जा रहा है। तो देखिए क्या चेंज हो रहा है, हम लोग देख रहे हैं कि फर्स्ट वाला जो ट्रायंगल है ए बी एंड सी, एक सिंगल ट्रायंगल है, एक सिंगल ट्रायंगल। इस सिंगल ट्रायंगल के अंदर जाहिर सी बात है हमारे पास एक ही ट्रायंगल होगा, एक ही ट्रायंगल होगा। ठीक है, लेकिन आगे चलकर जब हमने ट्रायंगल को आगे बढ़ाया तो आगे बढ़ाने पर हमारे पास ट्रायंगल के, जब हमने इस कॉर्नर वाले पॉइंट से इस बेस वाली लाइन से आपस में एक कट लगाया, वर्टिकली रो वाला कट लगाया, तो यहाँ पर आप देखिए कि इस जगह पर क्या चीजें मेंटेन हुई। तो देखो ए बी सी एंड डी, ए बी सी एंड डी, यहाँ पर क्या था, ए बी सी, यहाँ पर एक कट बढ़ गया, ए बी सी एंड डी। देखिए अगर हम इसकी काउंटिंग करते हैं तो काउंटिंग करने का मतलब यहाँ पर क्या हुआ, एक ट्रायंगल हमारे पास ए बी सी का है, एक ट्रायंगल हमारे पास ए सी डी का है, और एक ट्रायंगल हमारे पास जो है वो किसका है, ए सी डी, ए बी सी डी। मतलब एक ट्रायंगल हमारे पास ए बी सी का ट्रायंगल, एक ट्रायंगल हमारे पास ए सी डी का ट्रायंगल, और एक ट्रायंगल हमारे पास हो रहा है ए बी सी डी का ट्रायंगल। मतलब इसमें टोटल ट्रायंगल कितने, 3। ठीक है, अब देखो एक बात समझिए, काउंटिंग का प्रोसेस क्या है। काउंटिंग हमें हर जगह करने की जरूरत नहीं है। अगर इसी में कट बढ़ते गए, हम रो एंड कॉलम को रो इसमें बढ़ाते गए, कटिंग लगाते गए, ज्यादा ज्यादा कट बढ़ाते गए, तो फिर काउंटिंग वहाँ टफ हो जाएगी। अगर मैं आपसे यही बोलूँ कि इस ट्रायंगल की काउंटिंग करिए तो इसमें काउंटिंग टफ हो जाएगी। तो देखो इसका प्रोसेस क्या, शॉर्ट तरीके से कैसे करेंगे, तो आप सिर्फ इतना ध्यान रखेंगे, हम देख रहे हैं कि ट्रायंगल के कॉर्नर पॉइंट से ट्रायंगल के बेस लाइन से एक कट लगाया गया, तो आप बस इसमें क्या कर लीजिए कि कितने कट, 1 और 2,
इन दोनों वैल्यू का आपस में जो सम करेंगे वही नंबर ऑफ क्या हो जाएंगे, ट्रायंगल। मतलब इसमें हमारे पास नंबर ऑफ ट्रायंगल कितने होंगे, 3 ट्रायंगल। वैसे यहाँ पर भी हम सेम वही करेंगे, 1 2 3, हम सबका सम कर लेंगे, 1 + 2 + 3 बराबर 3 2 5 1, कितने हो गए, 6 ट्रायंगल। तो देखिए अब कितना आसान हो गया, ठीक है। अब देखिए आगे चलकर हम कॉम्प्लिकेटेड फिगर डिस्कस करेंगे, तो आपको ये वाला पॉइंट आपको कई जगह मिलेगा, इसमें ध्यान रखेंगे 3 ट्रायंगल यहाँ पर मेंटेन होते हैं, ठीक है। इसका प्रोसेस ध्यान रखिएगा। यहाँ पर देखिए 1 2 3 4 4 3 7 2 9 और 1 10, 1 + 2 + 3 + 4 = टोटल नंबर ऑफ ट्रायंगल कितने हो गए, 10 ट्रायंगल, ठीक है। अब देखो आगे हमने कुछ एक चेंज किया है। चेंज क्या किया है कि मैंने वैसे ही सेम ट्रायंगल लिया और उस ट्रायंगल के अंदर एक हॉरिजॉन्टली कॉलम कट कर दिया, ठीक है। ये देखिए बीच में हमने कट लगा दिया। यहाँ पर हम कह सकते हैं कि हमारे पास एक ट्रायंगल हुआ ABC का और एक ट्रायंगल हुआ ADE का। ये ट्रायंगल ये हमारा ट्रायंगल क्या होगा, ABC, और ये वाला ट्रायंगल क्या होगा, ADE। देखिए पॉइंट क्या है, आप सीधा सीधा काउंट करने का प्रोसेस इसका देखिए कैसे है। 1 2 3 4 5, 1 + 2 + 3 + 4 + 5, 5 4 9 9 3 12 = कितना गया, 15। अब बस इतना ध्यान रखें कि इस पूरे फिगर के अंदर आप कितने कट देख रहे हैं हॉरिजॉन्टल, 1 और 2, 1 और ये, तो 1 और 2। आपने जो नंबर ऑफ ट्रायंगल की अप्रोच निकाली उसको 2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 2 से क्या कर दीजिए, मल्टीप्लाई, मतलब 15 × 2 = 30। इसका मतलब ये होगा कि 15 ट्रायंगल हमारे ABC ट्रायंगल में होंगे और 15 ट्रायंगल हमारे ADE ट्रायंगल में होंगे। तो आसानी से देखिए काउंट कर लेंगे। तो अब देखिए हम लोग देखेंगे अगले फिगर पर क्या होगा। देखिए 1 2 3 4 5 6, क्या करेंगे हम यहाँ पर, 1 + 2 + 3 + 4 + 5 + 6, इन सब का काउंट करेंगे, 21। कितना जाएगा, 21। अब हमने आपसे क्या कहा कि हमारे पास देखिए एक ट्रायंगल ये दिख रहा है, एक ट्रायंगल ये दिख रहा है, एक ट्रायंगल ये दिख रहा है, एक ट्रायंगल ये दिख रहा है और एक ट्रायंगल ये दिख रहा है। मतलब कि आप पहले ये वाली अप्रोच लगाएंगे, इस अप्रोच के बाद आप हॉरिजॉन्टल कट काउंट करिए, तो कितने हैं, 1 2 3 4 और 5। तो इसका मतलब यहाँ पर हो जाएगा 21 × 5 = 5 1 = 5 and 5 2 = 10, 105 ट्रायंगल, 105 ट्रायंगल। बात समझ आ रही होगी, ठीक है। अब आगे देखिए, आप एक बात समझिए, वीडियो को देखिए, क्वेश्चन लगाइए, आराम से क्वेश्चन सॉल्व होंगे, ठीक है। प्रैक्टिस करिए। एंड बाकी कोई डाउट है, कोई भी दिक्कत है तो कमेंट में लिखिए, बताइए मुझको क्या ये दिक्कत है, सर मुझे ऐसे फिगर्स की डिस्कशन करने हैं, तो मैं उस चीज़ का भी डिस्कस कराऊंगा आपको, ठीक है। तो चलिए आगे आते हैं। देखिए इस वाले फिगर में आप थोड़ा चेंज देख रहे होंगे, पेपर में इस टाइप के क्वेश्चन आए, पेपर में एग्जाम में अगर बात करें, SSC के एग्जाम बात करें, तो इस टाइप के क्वेश्चन ज़्यादा पूछे गए। तो यहाँ पर देखिए पहली अप्रोच हमारी वही होगी, 1 2 3 4 4 3 7 3 10, ये होगा 10। अब एक ट्रायंगल आपको ये दिख रहा है, ये वाला ट्रायंगल, और एक ट्रायंगल ये दिख रहा है, तो 1 और 2 मल्टीप्लाई बाई कितना कर दिया, 2, मतलब ये कितना हुआ, 20। लेकिन आपके पास ये वाला फिगर जो है, ये वाला फिगर एक्स्ट्रा फिगर दिख रहा है, तो इसका मतलब इस वाले में एक्स्ट्रा ट्रायंगल मेंटेन हो रहा है हमारे पास, ये वाले में एक्स्ट्रा ट्रायंगल मेंटेन होंगे, और जब ये एक्स्ट्रा ट्रायंगल मेंटेन होंगे तो यहाँ पर वही सेम प्रोसेस, 2 और 1 3, मतलब 20 + 3 बराबर कितना हो गया, 23, 23 ट्रायंगल हमारे पास यहाँ मेंटेन हो रहे हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या करेंगे, सेम प्रोसेस, 1 2 3 4 5 5 4 9 3 12 12 3 15 15, एक ट्रायंगल ये बना, एक ट्रायंगल ये बना, तो पहले तो इसको 2 से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ पर एक फिगर हमारे पास ये निकल के आ रहा है और एक फिगर एक्स्ट्रा ये निकल के आ रहा है, जो कि हम लोगों ने अभी काउंट नहीं किए हैं। हम लोगों ने काउंट कौन से किए, एक तो हमने ये वाले काउंट किए, ये वाला काउंट किया था इसके साथ, ये वाला काउंट किया था इसके साथ, ये काउंट किया था इसके साथ, लेकिन ये वाले ट्रायंगल अभी हमने काउंट नहीं किए। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, 1 2 1 और 2, 2 और 1 3, 30 तो ये हो गए थे आपके,
एंड 2 और 1 3, तो 30 + 6 बराबर यहाँ पर नंबर ऑफ ट्रायंगल कितने आ जाएंगे 36। जैसे कि आप लोग समझ पा रहे होंगे, बड़े आसानी से हम लोग ट्रायंगल निकाल पा रहे हैं, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आ रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, ठीक है। तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आप देखिए, एक बात देखिए, एक कंसेप्ट को समझकर, एक ट्रिक को समझकर आप उसको इम्प्लीमेंट करना सीखें, उसके क्वेश्चन को सॉल्व करें। और लास्ट में काउंटिंग फिगर का एक ऐसा पार्ट डिस्कस करूंगा जिसमें कॉम्प्लिकेटेड फिगर ही डिस्कस कराऊंगा। अभी तो मैं सिर्फ आपके सामने बेसिक रिप्रेजेंट करा रहा हूँ, ठीक है। तो शायद आपको समझ में आ रहा होगा, बेसिक अभी आपको शायद समझ में आ रहा होगा कि हम लोग कैसे कैसे इस ट्रिक को अप्लाई करेंगे। अब फाइनली जब मैं लास्ट पार्ट में करूंगा ना, तो आपके सामने 10 से 15 क्वेश्चन वो डिस्कस करूंगा जो एग्जाम में आ चुके हैं, ठीक है। और कैसे कैसे उस पर रूल अप्लाई करने, कैसे कैसे उसे ट्रिक पर अप्लाई करनी है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ तक आपको सबको समझ में आ गया होगा। तो चलिए मैं इसे हटा देता हूँ यहाँ पर, चलिए इसको यहाँ से आगे कर देते हैं इसको। देखिए, जब कभी कोई स्क्वायर, अब देखिए स्क्वायर वाले पैटर्न पर ट्रायंगल की बात कर रहे हैं, जब कभी भी कोई भी स्क्वायर अगर एक सिंगल स्क्वायर है तो उसके अंदर ट्रायंगल नहीं हो सकता। अगर उसके अंदर हम वर्टिकल कट लगाएंगे, सिर्फ वर्टिकल कट लगाएंगे तो ट्रायंगल नहीं हो सकता। सिर्फ हॉरिजॉन्टल कट लगाएंगे तो ट्रायंगल नहीं हो सकता। वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों कट लगाएंगे तब भी ट्रायंगल नहीं हो सकता। हमें इसके अंदर ट्रायंगल बनाने के लिए डायगोनल कट लगाना पड़ेगा। क्या लगाना पड़ेगा? डायगोनल कट। तो यहाँ पर आप देखिए, मैंने फर्स्ट वाले स्क्वायर के अंदर एक डायगोनल कट लगाया जिसमें आसानी से आप काउंट कर लीजिए 1 और 2, एक ट्रायंगल, ये कितना 2 ट्रायंगल, मतलब इसके अंदर 2 ट्रायंगल, ठीक है। अब ये इसका शॉर्ट प्रोसेस क्या, आप ध्यान रखिएगा। इस फिगर और इस फिगर में फर्क देखिएगा, इस फिगर और इस, और एक बात, हाँ इस बात ध्यान रखना, किसी एक स्क्वायर के अंदर किसी एक डायगोनल कट को यदि लगाया जा रहा है, किसी एक डायगोनल कट को यदि लगाया जा रहा है तो उसके अंदर 2 ट्रायंगल मेंटेन होते हैं, चाहे वो इस डायरेक्शन से लगाया गया हो चाहे इस डायरेक्शन से। लेकिन अगर वो दोनों डायरेक्शन से कट लगाया गया है तो उसके लिए अब आगे का शॉर्ट प्रोसेस समझिएगा। देखिएगा, 2 ट्रायंगल तो हमारे इस कट में आ जाएंगे, 2 ट्रायंगल हमारे इस कट में आ जाएंगे, मतलब टोटल कितना जाएंगे 4 ट्रायंगल। जिसके लिए आप देखिए 1 2 3 4, कितना 1 2 3 4। अब एक बात सुनो, 4 के साथ साथ जब लाइन बढ़ेगी तो चीजें और बढ़ेंगी। भाई नॉर्मल अगर काउंट करते तो 1 2 3 4 ट्रायंगल तो हमारे पास ही हो गए। 4 के बाद ये 5, ये 6, ये 7 और ये कितना 8 ट्रायंगल। तो यहाँ पर देखिए, जब स्क्वायर के अंदर कभी भी हम कट को बढ़ाते हैं, जब स्क्वायर के अंदर कोई जो है कट लेयर बढ़ती है तो उसके अंदर हमें कैसे करना है, जो हाईएस्ट वैल्यू होगी उस हाईएस्ट वैल्यू को 2 से मल्टीप्लाई कर देना, वही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो अब हम देखिए इस वाले फिगर में क्या कर रहे हैं, सेम चीज लेके चल रहे हैं पिछले फिगर को, उसके अंदर एक वर्टिकल कट और एक हॉरिजॉन्टल कट ले रहे हैं। तो आपको हमने क्या बताया कि ऐसे सिचुएशन में, ऐसे क्वेश्चन में जो आपका हाईएस्ट नंबर होगा उससे 2 टाइम मल्टीप्लाई करना। देखिएगा 1 2 3 4 5 6 7 8, हाईएस्ट नंबर कितना 8 को हम 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आ जाएगा 16 ट्रायंगल। ये फिगर ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको कई जगह हेल्प करेगा क्वेश्चन में, ठीक है। तो चलिए आइए जरा, अब हम लोग इस फिगर में आते हैं। इस फिगर में देखिएगा क्या करना है, 1 2 3 4 5 6 7 8 2 जा कितना आया 60। ये तो हमारा भाई बेसिक हो गया। अब इसके अंदर एक्स्ट्रा कनेक्ट क्या हो रहा है, तो एक्स्ट्रा कनेक्ट की अगर हम बात करें तो एक्स्ट्रा कनेक्ट जो हमारे पास हो रहा है वो देखिए ये वाला फिगर एक्स्ट्रा कनेक्ट हो रहा है, ये वाला फिगर। तो आपको भी मैंने क्या बताया, आपको मैंने अभी बताया कि अगर कोई भी एक ट्रायंगल एक कॉर्नर से बेसिक कट बेस में कट लेता है तो उसके अंदर 1 और 2 2 और 1 3 ट्रायंगल होते हैं, मतलब 3 ट्रायंगल। तो यहाँ पर आप देखिएगा जरा, समझिएगा, 1 2 2 और 1 3। अब ये वाला फिगर भी बड़ा है आपका, तो इसमें भी 3 होंगे, लेकिन इसमें हम काउंट करेंगे सिर्फ एक फिगर। उसी तरह से यहाँ पर देखिए 2 और 5 का ये वाला फिगर भी आ रहा है, इसमें भी 3 होंगे, लेकिन सिर्फ काउंट करेंगे एक। क्यों एक काउंट करेंगे, क्योंकि ये ध्यान रखना होता है आपको, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि किसी भी ट्रायंगल को रिपीट ना कर ले जाए हम लोग। तो यहाँ पर देखिए अभी हम लोग ने 1 2 3 ट्रायंगल हमने निकाल लिए थे, तो ये वाला जो ट्रायंगल प्रोसेस था, ये ट्रायंगल वो हम इस 3 में काउंट कर चुके हैं, और जो ये वाला ट्रायंगल था वो हम लोग इस वाले 16 में काउंट कर चुके। तो हमारे पास सिर्फ एक ये बड़ा ट्रायंगल बचा, इसका मतलब एक तो ये हो गया। उसी तरह जब हमने इस वाले प्रोसेस को काउंट किया तो ये वाला प्रोसेस ऑलरेडी काउंट हो चुका है, ये काउंट हो चुका है, तो हमारे पास ये एक ट्रायंगल आएगा यहाँ पर। इसका मतलब यहाँ पर एक ऊपर वाले एक नीचे मिला के टोटल कितने होंगे 2, तो 16 3 19 19 2 21, टोटल आंसर कितना आ गया 21। कितना आ गया 21। मतलब ओवरऑल आप ध्यान रखिए इस जगह पर, चाहे आप इस बात को, ये आपके एग्जाम में आ चुका है, एसएससी एग्जाम में क्वेश्चन रखा जा चुका है, ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना
कि अगर किसी भी स्क्वायर फिगर के अंदर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कट लगाया गया है और उससे किसी भी हॉरिजॉन्टल लाइन से यदि कट की किसी भी ट्रायंगल को बाहर मेंटेन किया गया है तो वो पहले तो स्क्वायर के अंदर 16 ट्रायंगल होंगे और ये 16 ट्रायंगल ध्यान रखना कब होंगे, जब आपके लेयर डायगोनली दोनों साइड होंगे, वर्टिकल हॉरिजॉन्टल होंगे आपके, ठीक है। और उसके बाद अगर किसी एक हॉरिजॉन्टल लाइन या किसी वर्टिकल लाइन से किसी एक ट्रायंगल को बाहर बढ़ाया गया होगा तो उसके अंदर हमेशा ध्यान रखो 5 ट्रायंगल बढ़ते हैं। कितने बढ़ते हैं? 5 ट्रायंगल, ठीक है। अब यहाँ पर आइए, देखिएगा, समझिएगा बात। 2 3 4 5 6 7 8 16 समझ गए होंगे सब लोग। 1 2 और 1 3 समझ गए होंगे। ये वाला कितना आएगा? 1, क्योंकि ये 2 काउंट कर चुके तो ये बड़ा वाला ट्रायंगल, 1 ये ट्रायंगल, 2 ये हो गए। उसी तरह इधर लेफ्ट हैंड साइड से देखिए, लेफ्ट हैंड साइड से जो बाहर की कनेक्टिविटी है ये वाली, एक तो ये आ जाएगी कि ये वाला और ये वाला ट्रायंगल, पहले हम लोग ये 3 निकाल लेते हैं, ये 3 ट्रायंगल, सॉरी 2 ये हो गए। इसके बाद ये आपके 1 2 और 1 3 हो जाएंगे। अब एक फिगर हमारे पास ये आ जाएगा और एक फिगर हमारे पास ये आ जाएगा, क्योंकि इसका ये फिगर और इसका ये फिगर और ये फिगर हम लोग ऑलरेडी काउंट किए। हमारे पास सिर्फ एक बड़ा फिगर यहाँ से आएगा, तो ये हमारे पास हो गया 16 3 19 और यहाँ पर आप 2 फिगर आप ये काउंट कर लीजिए ये वाले, तो 5 5 10 16 और 10 कितना हो गया? 26। अभी मैंने आपसे क्या कहा था, अगर किसी भी स्क्वायर के अंदर से किसी हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल लाइन से कोई भी ट्रायंगल बढ़ता है तो वो हमेशा 5 ट्रायंगल को मेंटेन करता है। यहाँ पर देखिए दोनों अपोजिट साइड में एक फिगर इधर बढ़ रहा है, एक फिगर तो 5 इधर बढ़ रहे हैं, 5 इधर, तो 16 10 कितना हो गया? 26 ट्रायंगल। क्लियर हो रहा होगा आप सभी लोगों को, ठीक है। अब इधर इस वाले फिगर को देखिए, इसमें आपको कुछ नया देखने को मिलेगा। 1 2 3 4 5 6 7 8 16। क्लियर है? ये कितना फिगर देगा आपको? अब तो क्लियर हो चुका होगा आपको। 2 और 1 3 और 2 ट्रायंगल आपके ये निकल के देंगे, ठीक है। क्लियर है बात यहाँ पर? उसी तरह 1 2 3 और 2 ट्रायंगल आपके ये निकाल के देगा, 2 ट्रायंगल आपके ये निकाल के देगा। अब गौर करिएगा, मैंने आपसे क्या कहा था, किसी भी वर्टिकल हॉरिजॉन्टल लाइन से अगर बाहर एक ट्रायंगल मेंटेन है तो 5 ट्रायंगल को निकालता है। 5 ये आ गए, 5 ये आ गए, 16 10 26। लेकिन इसमें एक नई चीज आपको मिलेगी, जब कभी भी भाई देखिए, ये वर्टिकल हॉरिजॉन्टल लाइन की एक डायरेक्शन इधर होगी, एक डायरेक्शन इधर होगी, वर्टिकल की एक डायरेक्शन इधर होगी, एक डायरेक्शन इधर होगी। जब ये अपोजिट बढ़ेंगे तो 5 5 10 ही ट्रायंगल होंगे। लेकिन जब ये इस लाइन के साथ जब हमने इस लाइन को बढ़ाया तो ये फिगर एडजेसेंट बढ़ रहा है, तो एडजेसेंट बढ़ने पर जब ये दोनों फिगर को आपस में कनेक्ट किया, क्योंकि देखिए ये लाइन यहाँ से कनेक्ट है, ये लाइन यहाँ से कनेक्ट है, तो इन दोनों को मिलाकर हमारे पास एक ट्रायंगल ये मेंटेन हो जाएगा, जिसे एक ट्रायंगल हम यहाँ से भी काउंट करेंगे तो 26 और एक टोटल आंसर कितना होगा यहाँ पर? 27 ट्रायंगल। बात समझ में आ रही होगी। अब देखिए गौर करिए, मैंने इसी फिगर को थोड़ा और लेंदी किया है और यहाँ पर आइए जरा। पहले तो 16 ट्रायंगल सब समझ गए होंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8 16 ट्रायंगल सबको समझ में आ गया होगा। 5 ट्रायंगल हमें पता है इधर वाले से आएंगे, सब समझ गए होंगे, बताने की जरूरत नहीं है। 5 ट्रायंगल हमारे इधर वाले आ गए होंगे, 5 ट्रायंगल इधर वाले आ गए होंगे, 5 ट्रायंगल इधर वाले आ गए होंगे, मतलब 20 और 16 कितना हो गया? 36। ये आंसर सबकी, ये नंबर सबको क्लियर हो रहा होगा। 5 3 4 और 5, वैसे 5 यहाँ से, 5 यहाँ से, 5 यहाँ से, ठीक है। अब देखिए एक बात भाई, मैंने अभी क्या कहा था, जब एडजेसेंट वैल्यू बढ़ेगी तो एडजेसेंट वैल्यू बढ़ने पर आप गौर करिए कि ये लाइन यहाँ से जुड़ रही है, ये लाइन यहाँ से जुड़ रही है, ये लाइन यहाँ जुड़ रही है, ये लाइन यहाँ जुड़ रही है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे इस जगह पर? हम लोग इस जगह पर ये करेंगे कि देखिएगा, ये फिगर एक बढ़ा, उसी तरह एक फिगर ये बढ़ा 2, एक फिगर ये बढ़ा 3, एक फिगर ये बढ़ा 4। क्लियर है? 4 ये बढ़ गए। इसके बाद एक फिगर हमारा ये बड़ा वाला फिगर बढ़ गया, दोनों फिगर मिलाकर 1। उसी तरह डाउन से भी एक मिल गया, ये 3 2, और उसी तरह लेफ्ट से भी मिल गया आपका 3, और उसी तरह राइट से मिल गया कितना आपका 4। इसका मतलब 4 और होगा तो 36 4 40 4 44 आंसर। मतलब कि यहाँ पर देखिए हमारे पास कितना आसान सा तरीका है, 16 20 36 तो आसान हो गए, 36 ट्रायंगल तो आसान हो गए।
5 ट्रायंगल, ये 4 ट्रायंगल आपको मैंने अभी बताया, यहाँ पर बेसिक बताया कि जब एडजेसेंट साइड में बढ़ता है तो इन दोनों की ये लेयर इस कॉर्नर से कनेक्ट होती है तो ये एक ट्रायंगल को मेंटेन करता है। तो देखिए ये दोनों की ये कनेक्टिविटी है तो एक ट्रायंगल, इन दोनों की ये कनेक्टिविटी तो एक ट्रायंगल, इन दोनों की ये कनेक्टिविटी है तो एक ट्रायंगल, इन दोनों की ये कनेक्टिविटी तो एक ट्रायंगल, 4 ट्रायंगल ये मिल गए। और साथ में जब ये दोनों फिगर एक साथ मिले तो एक बड़ा ट्रायंगल इधर से मिला, एक बड़ा ट्रायंगल आपको इधर से मिला, एक बड़ा ट्रायंगल ये मिला और एक बड़ा ट्रायंगल, तो टोटल आंसर कितना हो गया 44। राइट, क्लियर हो रहा होगा आप लोगों को। अगर आपको कोई डाउट है तो आप इसको रिवाइज करके एक बार रीचेक कर लें, जरूर देखें, आपको बहुत आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व करना आ जाएगा। और आगे देखिएगा ये कितनी हेल्पफुल होंगे जब लोग ये क्वेश्चन पेपर के क्वेश्चंस में करा रहा हूँ, ये क्वेश्चन पेपर में आ चुका है आपका, ये एग्जाम में आ चुका है, ये एग्जाम में आ चुका है, ध्यान रखिए जो भी एग्जाम में आ चुकी मैं वो डिस्कस कर रहा हूँ तो आपको बहुत हेल्पफुल होंगे। और आगे चलकर कॉम्प्लिकेटेड फिगर के बेसिक रूल हमें समझ में भी आएंगे और अच्छा भी समझ में आएगा कैसे कैसे सॉल्व करना है हम लोगों को। ठीक है, बात क्लियर हो रही है? ठीक है, मस्त से पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, ठीक है, जिससे जो है सारी चीज क्लियर हो। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर आते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 16 तो ये हो गया हमारे पास, क्लियर है? 1 2 3 4 और 5, मैंने आपसे क्या कहा था बाहर कोई ट्रायंगल आए वो 5 ट्रायंगल बना दिए, क्लियर हो गया। लेकिन अब देखिए एक्स्ट्रा फिगर मैंने पढ़ा, देखो ये वाला जो एक्स्ट्रा फिगर था पूरा कंप्लीट बाहर आ रहा है तो मैंने आपसे क्या कहा 5 ट्रायंगल बनाया था जो हम लोग यहाँ डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, अब ये देखो एक फिगर हमारे पास ये एक्स्ट्रा आ रहा है और एक फिगर हमारे पास ये एक्स्ट्रा आ रहा है, आ रहा है यहाँ पर। तो अगर ये फिगर हमारे पास एक्स्ट्रा आ रहा है तो देखिए 1 2 3, भाई अगर हम इस फिगर के अंदर ट्रायंगल निकालेंगे तो 1 2 ये वाला रूल लग जाएगा आपका, ये वाला रूल 2 1 3 वाला रूल। तो यहाँ पर 3 ट्रायंगल होंगे लेकिन हम काउंट करेंगे सिर्फ 2। पूछो क्यों 2 क्यों करेंगे? क्योंकि ये जो 4 नंबर का ट्रायंगल है वो ऑलरेडी 16 में काउंट हो चुका है। ठीक है, इसके अलावा देखिएगा उसी तरह हमारे पास यहाँ से भी 3 ट्रायंगल आएंगे लेकिन हम यहाँ पर भी काउंट करेंगे कितने, 2 इसके हो गए और 2 इसके हो जाए। क्यों? क्योंकि ये 1 वाला ट्रायंगल ऑलरेडी 16 में काउंट हो चुका है। बात समझ आ रही होगी यहाँ पर? ठीक है, तो देखिए अब हमारे पास जो नेक्स्ट ट्रायंगल आ रहा है वो क्या आ रहा है, देखिएगा गौर करिएगा इस बात को। जो हमारे पास ये बड़ा फिगर निकला, ये बड़ा फिगर, ये बड़ा, इस फिगर में ये ट्रायंगल आपको दिख रहा होगा एक्स्ट्रा ट्रायंगल, इसके अंदर एक तो ट्रायंगल ये निकलेगा, एक ट्रायंगल ये निकलेगा और एक ये बड़ा, मतलब ओवरऑल किस रूल को फॉलो कर रहा है, पूरा कंप्लीट 1 2 एंड ये 3, इस वाले रूल को। इसका 3 ट्रायंगल हमारे पास यहाँ से आ गए तो 16 5 21 4 25 और 3 कितना आ गया आपका 28। मैं एक बार फिर से रिवाइज कर दे रहा हूँ, 16 अंदर वाले हो गए, 5 ये हो गए आपके कौन से वाले, 1 2 3 4 एंड ये 5, 2 यहाँ से आ गए, ठीक है, 2 यहाँ से 2 यहाँ से, और इसके बाद एक ये बड़ा ट्रायंगल जो बना तो इसका हाफ और इसका हाफ और एक पूरा ट्रायंगल, तो टोटल कितने हो गए 28 ट्रायंगल। ठीक है, चलिए अब हम लोग इन फिगर पे आते हैं। इन फिगर पे हम लोग आते हैं तो सबसे पहले इस फिगर के लिए मैं आपको इस फिगर का रिवाइज कराऊंगा। जब किसी एक स्क्वायर के अंदर कोई भी एक साइड डायगोनल कट लगे तो उसके अंदर नंबर ऑफ ट्रायंगल कितने होते हैं, 2 ट्रायंगल। कितने होते हैं, 2 ट्रायंगल। गौर करिएगा, बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत आसानी से निकाल सकते हो आप। सुनिए, ये एक स्क्वायर है, ये रूल फॉलो कर जाएगा यहाँ पर, देखिए 2 ट्रायंगल होंगे यहाँ पर। अब देखना कैसे चलना है, ये लाइन डायगोनली बढ़ रही है तो कैसे चलना है, 2 फिर 2 4 2 6 2 8, क्लियर है? अब एक बात बताइए, ये फिगर बढ़ता जा रहा है तो देखिए हमारे पास 2 2 4 2 6 2 8 ट्रायंगल ये हो चुके हैं। इस पर देखिए ये जब बड़ा फिगर आया ये, तो ये वाले फिगर के अंदर जब ये लाइन गई तो एक ट्रायंगल इधर आया, एक ट्रायंगल इधर आया, 2 फिर देखिए ये 2 2 4 और ये देखिए 4 2 6, ये ट्रायंगल, तो 6 ट्रायंगल ये हो गए। अब ये फिगर और बढ़ेगा तो, और जब ये फिगर बढ़ेगा तो ये फिगर देखिए क्या बढ़ रहा है, ये देखिए ये एक बड़ा वाला ट्रायंगल इधर से एक इधर से, और उसी तरह एक ये वाला पॉइंट, तो हमारे पास 2 फिगर निकल के आए, ये वाले 1 और 2 और ये वाले 1 और 2, तो टोटल ये कितने हो गए 4। ठीक है, अब कितने हो गए 8 14 4 18। 18 के बाद देखिए अब जब ये कंप्लीट फिगर होगा, कंप्लीट देखिए आप गौर करिए, पहले हमने एक लाइन ली,
फिर दूसरी लाइन ली, फिर तीसरी लाइन ली, फिर चौथी लाइन ली। जब चौथी लाइन लेंगे तो ये आपका जो है बड़ा फिगर निकल के आएगा, 2 ट्रायंगल। तो ये हो जाएंगे 2 तो 8 6 14 4 18 2 कितने हो गए 20 ट्रायंगल। कितने हो गए 20। तो इसका मतलब हम अगर इसके अंदर कोई हमसे पूछता है कितने ट्रायंगल होंगे तो 2 2 4 2 6 2 8 10 2 12 2 13, ठीक है 14 2 16 2 18 एंड 2 20। यहाँ पर हमारे 2 20 ट्रायंगल। क्लियर है भैया? अब एक बात बताओ, इसमें और इसमें क्या फर्क है? इसमें और इसमें फर्क क्या है ये आप देखना है। सेम प्रोसेस 2 2 4 2 6 2 8 8 2 8 2 10 कैसे करना था 2 2 4 2 6 2 8 ट्रायंगल ये हो गए आपके। फिर इसके बाद ये लाइन एक बढ़ाएंगे, ये लाइन आ जाएगी तो इसमें 2 आ जाएंगे आपके, ये 2 ट्रायंगल यहाँ पर आ जाएंगे 2, फिर 2 4, फिर 2 6 ये आ गए। फिर लाइन एक बढ़ाओ यहाँ पर, ये लाइन आ जाएगी आपकी, ये लाइन यहाँ से जुड़ेगी तो देखिए 2 और फिर इसके बाद ये 2 2 4 ये आ गए आपके, ठीक है। फिर इसके बाद फिर एक लाइन बढ़ाइए, तो जब एक लाइन बढ़ाएंगे तो पूरा ट्रायंगल आ जाएगा ये तो 2 बड़े वाले इधर से आ जाएंगे, 2 एक ये और एक ये, तो कितना होगा 8 6 14 4 18 2 20। ठीक है, सेम ट्रायंगल आया नहीं आया। अब एक बात बताइए, सेम लाइन हम इस डायरेक्शन से भी ले रहे हैं, जब सेम लाइन इस डायरेक्शन से ले रहे हैं तो इसका मतलब ये होगा कि 20 ट्रायंगल हमारे 2 2 4 सेम प्रोसेस में चलेंगे तो 20 और 20 कितने हो गए 40। भाई देखिए सेम वही चलेंगे 2 2 4 2 6 2 8, फिर वो लाइन बढ़ाते जाएंगे तो इस डायरेक्शन से वही ट्रायंगल निकलते चले जाएंगे, ठीक है। लेकिन जब ये 2 लाइन एक्स्ट्रा कनेक्ट हुई तो इसके अंदर कुछ एक्स्ट्रा कनेक्टिविटी है जो आपको हिडन ट्रायंगल के नाम पे कह सकते हो, जो आपको सर्च करनी होगी। देखिए एक तो ट्रायंगल हमारे पास ये आया 1 2 3 एंड ये 4, 4 ट्रायंगल ये हो गए। इसके अलावा देखिएगा 4 के साथ साथ 1 2 3 और ये 4 हो गए हमारे ब्लू वाले ये, ठीक, और 4 हो गए हमारे ये ब्लैक वाले, 4 हो गए ये हमारे ब्लैक वाले। इसका मतलब हमारे पास टोटल कितने 8 ट्रायंगल बढ़ चुके हैं। तो अगर 8 ट्रायंगल यहाँ पर बढ़ चुके हैं तो हम यहाँ पर क्या करेंगे 20 20 40 40 प्लस 8 बराबर क्या हो गया 48। इसका आंसर हमारा कितना हो गया 48। अब देखिए 48 ट्रायंगल या इससे ज्यादा ट्रायंगल, आगे चलकर हम लोग इससे बड़े बड़े फिगर भी डिस्कस करेंगे। इतने बड़े फिगर को डिस्कस करना काउंट करना आसान नहीं, लेकिन आपको अगर ट्रिक पता है, आपको चीजें पता है कि कैसे अप्रोच करना है, किस टाइप से अप्रोच करना है, तो आप आसानी से ट्रायंगल क्या कर सकते हैं निकाल सकते हैं। हम लोगों ने सिर्फ यहाँ पर एक बेसिक अप्रोच डिस्कस किया है, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखिएगा, आपके बेसिक अप्रोच के लिए हो गया, ठीक है। अब हम बेसिक के साथ साथ कुछ चीजें यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कुछ हेल्पफुल होंगे, आगे चलकर और भी आपको हेल्प मिलेगी, ठीक है। आप बस क्या है कि आप थोड़ी प्रैक्टिस जरूर करते हैं, क्योंकि देखिए कुछ टॉपिक ऐसे होते हैं जो एक बार पढ़ने पर क्लियर दिमाग में सेट हो जाता है, कुछ टॉपिक ऐसे होते हैं जो सेट तो हो जाता है लेकिन उसको अच्छा करने के लिए हमें उस पर कुछ ना कुछ वर्क करना पड़ता है, कुछ प्रैक्टिस करनी पड़ती है। तो आप इन ट्रायंगल के क्वेश्चंस को पिछले उसमें पार्ट में मैंने आपको स्क्वायर काउंटिंग बताई थी, इसमें मैं आपको ट्रायंगल काउंटिंग बता रहा हूँ, ठीक है। आगे चलकर पार्ट अभी और आएगा, इसके कम से कम 4 पार्ट आएंगे। तो जैसे जैसे पार्ट आएंगे आपको चीज़ें और क्लियर होती जाएंगी, ठीक है। तो बस आप विशेष का ध्यान रखें, प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। और अच्छा सा अच्छा रिजल्ट आए भविष्य में, भगवान से मैं यही दुआ करता हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। और आप भी थोड़ा सा मेहनत करते रहें, प्रैक्टिकल सोचें कि हमें जो है ज़्यादा समय नहीं व्यतीत करना, हमें ज़्यादा से ज़्यादा जो है वर्ष को नहीं निकालना, हम जितना से जितना कम समय में हो जाए उतना स्टडी कर लें, ठीक है। इसलिए जितना भी आप जहाँ से पढ़ सकें, जहाँ से जितना आप पढ़ सकें उतना आपके लिए फ़ायदा हो और आप ज़्यादा ज़्यादा अच्छा कर सकें, ठीक है। तो ठीक है, बस आज के लिए वीडियो यहाँ पर ठीक था, ठीक है। अब हम लोग अगले पार्ट को लेकर नेक्स्ट वीडियो को लेकर आएंगे, ये मैं वीडियो आपको जल्दी अपलोड कर दूँगा, ठीक है। इसलिए आज के लिए अगर आपको अच्छा लगा है तो आपको भाई देखिए इतना तो फ़र्ज बनता ही आपका, ठीक है, कि एक लाइक जरूर दे दिया जाए, ठीक है, और शेयर किया जाए, लोगों तक पहुंचाया जाए, ठीक है। और साथ में सब्सक्राइब जरूर करते रहें, ठीक है। और क्यों करते हैं, क्योंकि थोड़ी मेहनत मैं कर रहा हूँ तो उसके लिए तो कुछ तो बनता ही है, ठीक है। तो चलिए आज के लिए थैंक यू सो मच, ठीक है।